अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल बिलाल टेक्निकल। आज हम हायर की वॉशिंग मशीन जो है ऑटोमेटिक वो इंस्टॉल करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। ये मिक्सर पॉइंट है हमारे पास, हम इसे इंस्टॉल कर लें। और ये हमारे पास वॉशिंग मशीन है, सॉरी बैलेंस किया है, आगे हमने हायर बताई थी। ये बैलेंस की है, ये ऑटोमेटिक है, स्पिन भी है, ड्राई भी है, सब फंक्शन है जी इसमें। ये हम पॉइंट बना रहे हैं ताकि इसमें गर्म ठंडा दोनों पानी ऑटोमेटिक हमारे रेडी हो रहे हैं, ताकि ये रेडी हो तो हम मशीन जो है ना फिक्स करें।